बचा मेरे दोस्त को सांप ने काट लिया। अरे कोई तो बचाओ। अब इसकी जान सिर्फ नागमणि ही बचा सकती। लेकिन बाबा नागमणि कहाँ मिलेगी? चलो मेरे साथ। ए नागिन, दे दे तू मुझे अपनी नागमणि। बचानी है मुझे इसके दोस्त की जान। ठीक है, ये लो। बाबा ये नागमणि से मेरे दोस्त की जान बच जाएगी ना? हाँ बच जाएगी। बाबा तुम्हें पता है ना, इस नागमणि से सिर्फ एक ही इंसान की जान बचाई जा सकती है। मुझे पता है। चलो। अब बताओ बाबा, तुम अपनी जान बचाओगे या फिर इसके दोस्त की? बाबा बाय, मिलते हैं अगले जन्म में।